the one. You gon' be my only, only. I can see that you were watching. हेलो भाई, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास मर्सिडीज बेंज CLA है। जैसे कि इसका प्रॉब्लम क्या है कि इंजन जो है वो ऑपरेट हो रहा है। आपको मैं दिखाता हूँ इसको। जैसे कि आप देख सकते हैं ये CLA है। तो इसका प्रॉब्लम क्या है कि गाड़ी जो है मिसफायर हो रहा है इंजन, और इसको मैं स्कैन करके भी जैसे देखा हूँ कि फोल्ड आ रहा है इसका 4 नंबर सिलेंडर का फोल्ड आ रहा है, ओपन सर्किट का फोल्ड आ रहा है। तो मैंने इसको चेक वगैरह किया हूँ। जैसे कि आपको बाहर दिखाता हूँ इसका इंजन कितना वाइब्रेशन हो रहा है इंजन में। जैसे कि आप देख सकते हैं ये इसका इंजन कितना वाइब्रेशन हो रहा है, फिर रहा है इसका। तो मैंने इसको चेक किया, जैसे आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ। ये इसका 4 नंबर मैंने सॉकेट निकाला हूँ। तो उसमें करंट जो है, करंट चेक करते हैं कि करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। करंट आ रहा है, अगर करंट आता रहेगा तो इंजेक्टर का प्रॉब्लम है। तो आपको दिखाता हूँ मैं करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जैसे कि मैंने नोजल की सॉकेट में सेपरेट लगाया हूँ, तो जैसे आप देख सकते हैं मेरा बल्ब जो है बारिश से जा रहा है, यानी अपना सप्लाई आ रही है। इसका प्रॉब्लम जो है इंजेक्टर में है। इसका प्रॉब्लम जो है इंजेक्टर में, जैसे इंजेक्टर इसका अपने को दूसरा डालना पड़ेगा। ये देखो ऑलरेडी इसमें डाला हुआ इंजेक्टर, ये इंजेक्टर जो है 2 नंबर डाला हुआ है, जैसे कि 4 नंबर डालना पड़ेगा इंजेक्टर। ओके, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आपको भी अगर कोई ऐसा कुछ केस आता है तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं आप।